अभी निकला ही हूँ, अभी बोलता है रिपोर्ट करो। टिकट दे के गया भाई। ओए होए होए होए, मेरे तो मुंह से। हैप्पी न्यू ईयर भाई जी। अरमान सिंह की आवाजें आ रही है सुबह सुबह, बोलता है नहाना नहीं है मैंने। और ये देखो बहन जी कितने मस्त हुए पड़े। हैप्पी न्यू ईयर, नवे साल दिया मुबारक। नहाने से बड़ा चालू है भाई, बोलता है पानी से खेलना है लेकिन नहाना नहीं। ध्यान। ओह, हमारा नया साल ऐसा है भाई, रात लेकिन ठंड बहुत ज्यादा है, ये जमेगी नहीं। चला मेरा पोता, हाथ ठंडे हुए ने पोता। चला छेती कर गड्डी बह, चल गड्डी बह। ये देखो ये इसके काम है। की होया जी का तो हैप्पी न्यू ईयर भाई सबको। अरमान कहते हैप्पी न्यू ईयर प्लीज वन। नहीं कहते, गुस्सा हो गया भाई। सत श्री अकाल एवरीबॉडी, की हाल चाल? चढ़ती कला होनी चाहिए। ये वाली वीडियो आपके तक बहुत लेट पहुंचेगी, लेकिन हमारे परिवार से आपके परिवार को नवे साल की बहुत बहुत मुबारकें। हो सकता है कि आपके बहुत सारे दिन निकल भी गए हो नए साल के, लेकिन जो आने वाला बाकी नया साल है उसके लिए हम ऊपर वाले से अरदास करते हैं कि आपका साल सही जाए। और कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा अपनी फैमिली को टाइम देने की कोशिश करो। जब भी आपका टाइम लगे अपने अपने रब को मिलने के लिए। रब तो वैसे हर जगह में होता है, लेकिन गुरुद्वारा साहब में जाके, जहाँ मस्जिद में जाके, जहाँ चर्च में जाके, जहाँ मंदिर में जाके एक पॉजिटिव जो वाइब्स हमको मिलती हैं, वो एक अलग ही आनंद होता है। हैप्पी न्यू ईयर। नो हैप्पी क्यों हैप्पी करते मतलब? ओ वाहिगुरु, संगतां दा ठाठा मारदा इकट्ठ देखो भाई गुरुद्वारा साहब में जाने के लिए। हर एक बंदा अंदर जाने के लिए, बाहर जाने के लिए वेट कर रहा है। इतनी संगत गुरुद्वारा साहब में, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात। गाड़ियां लगाने के लिए जगह नहीं है, तो ये गुरुद्वारा साहब की मानता है। देखो वो दूर तक देखो, वो मेरी कंपनी का ट्रक क्या कर रहा है यहाँ पे। कैच तेरी कैच। दोनों बच्चों को एक साथ में ना गुरुद्वारा साहब में लेके जाना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि संगत बहुत ज्यादा होती है, इसलिए हम डिवाइड करके चले जाते हैं। मैं अरमान को लेके गया था, हमारे कर्मों में लंगर नहीं था, लंगर थोड़ा सा लेट लगाया गया और हमको पकौड़े मिले चाय के साथ में। लेकिन जो भी है, यहाँ घर पे भी सब ऊपर वाले का दिया हुई है। तो मैं आपको ऐसा प्रोडक्ट एक दिखाता हूँ जिस प्रोडक्ट की पिछले कुछ महीनों से मेरी लाइफ में एक अहम बल्कि रोल अदा कर रहा है। जब भी दिल करता है एक स्विच दबाते हैं और खाना रेडी हो जाता है। नहीं भाई, बहुत सारे बंदों का वहम है कि ये आटा खुद गूंदना पड़ता है, फिर बाद में इसमें रोटी पकती है। नहीं, हमको कुछ भी नहीं करना पड़ता। आप खुद आटा गूंदती है, खुद रोटी पकाती है। यहाँ पे पानी जाएगा, यहाँ पे ऑयल है, ऑयल बहुत कम लगता है। 5 रोटी बहुत है आज के लिए। थिकनेस लेवल अपनी मर्जी से चूज कर सकते हो, रोस्ट लेवल, और ये ऑयल का लेवल हो गया। मेरे तो दोनों काम ही आसान हो जाते हैं, बच्चे भी हैं और मैं ट्रक ड्राइवर भी हूँ। अगर घर पे कोई रोटी पकाने वाला नहीं है तो आप इसकी हेल्प ले सकते हो, चुटकियों में रोटी तैयार हो जाती है। लाइफ इतनी इजी हो गई है ना इसके साथ में। मैं अभी इसको ट्रक में भी लेके जाने वाला हूँ, अभी रोटी बन के बाहर आएगी, देखना रोटी का स्टाइल देखना। तवे से ज्यादा बेहतर रोटी बना रही है रोटीमेटिक। ऐसे गरम गरम निकलती है, प्लेट में रखो, खाओ, एंजॉय करो। रोटीमेटिक भाई बेस्ट। अगर आपको रोटीमेटिक ऑर्डर करनी है तो लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है भाई। टाइम बहुत कम लेती है, चुटकियों में रोटी तैयार। स्टाइल तो आपने देख ही लिया रोटी का। ऐसी रोटी तो कभी कभी तवे के ऊपर भी नहीं बनती। कर दो। बाबा जी भला करें, सही सलामत वापस इनके पास में आना है भाई। सुई को कोई खबर नहीं। सारी SUV 7 सीटर की पीछे वाली सीटें फोल्ड करके सिर्फ सामान ही आया मेरा। एक भी सामान मिस हो गया ना तो हमको बहुत तगड़ा घाटा पड़ता है बाद में रास्ते में। आगे वाला गेट डालेंगे ता जो आगे आगे चलते रहे। बाबा जी भला करे। दोनों ड्रोनें ले ली, टावल ले लिया, शावर किट ले ली, गर्म कपड़े ले लिए, ग्लव्स ले लिए, सेफ्टी वाले शूज ले लिए।
कई बार एक भी सामान की भरपाई करनी मुश्किल हो जाती है रास्ते में। ये अपने हिस्से आ गई और अपने को लेने चूल्हे के सिलेंडर। तो ये हमारे शहर का पंजाबी स्टोर है, इसकी मौज बहुत है हमको। ये वाला चूल्हे के सिलेंडर नहीं है अपने पास में। 3-4 सिलेंडर तो एक्स्ट्रा होने चाहिए। आपको ऐसी जगह में जाना है ना, तो अगर बाई चांस कोई चक्कर चल गया तो आपके पास में आग जलती रहनी चाहिए। जब आपने चढ़ती कलाई करनी है हर काम में, तो जिस भी गुरु को आप मानते हो उसके पास में हाजिरी लगवाओ या उसको अरदास करो, आपकी चढ़ती कलाई है। उठ के बैठ के इसलिए कर रहा हूँ भाई, ये जो सारा सामान है ये भी ट्रक में शिफ्ट करना है भाई, बहुत बड़ा दिल चाहिए। ये बड़ी मौज हो जाती है पीटर बेल्ट की। APT ट्रकिंग इंक एडमिंटन अल्बर्टा। सत श्री अकाल एवरीबॉडी, की हाल चाल। चढ़ती कला ही होनी चाहिए भाई। -20-25 में आपका स्वागत है। पीटर बेल्ट मूस बम्पर लगा हुआ है, हैवी स्पेक 565 मोटर। बी ट्रेन खींचने के लिए ये ट्रक बाय किया हुआ कंपनी ने। 2025 का हमारा जो पहला ट्रिप है वो एक ऐतिहासिक और यादगार बनाने के लिए मैं निकलने वाला हूँ अपने यार्ड से। ऐतिहासिक और यादगार बनेगा या नहीं बनेगा ये तो समय और टाइम बताएगा, लेकिन फिलहाल पूरी चढ़ती कला के साथ में हमने यार्ड से निकल जाना है, क्योंकि ड्राइव वैन का लोड है। जो मॉन्ट्रियल से आया, विनिपेग कोई और बंदा लेके आया, विनिपेग से अलास्का आपका भाई लेके जाएगा अगर ऊपर वाले ने चाहा तो ट्रक वॉश करके रेडी करके रोका हुआ है। स्नो काफी बड़ी है, इसको स्टार्ट करते हैं। मैं सोच ही रहा था कि जब भी किसी ने अलास्का जाना ना, उसको 2 हीटें चाहिए। एक तो इंजन वाली होती है, दूसरी हीट अपने को ये वाला जो ट्राई मास्टर होता है ना, ये देगा। और ये देखो बंजी और चैनें ऊपर पड़ी हुई हैं बहुत सारी, जो कि अपने बहुत काम आएंगी। और ये भाई साहब शावर लेकर क्या कर रहे हैं, ट्रक को स्टार्ट करते हैं। मेरे को अभी बताया गया कि ट्रक की पूरी PTI की हुई है, तो सलम मारेंगे। अभी ये मैनुअल है, ये देखो, ये भी अपने को टेंशन होने वाली है इस बार। बाबा जी भला करे हो, सच्चे पातशाह कृपा करे हो। ओ बल्ले, ये स्क्रीन देखो, 6 लाख की चला हुआ है ट्रक, कभी ज्यादा पुराना नहीं है। ठंडी हवा मारेगा भाई, इसकी हवा चेंज करके ऐसे कर दो। ये मैंने उतार देनी है, ये मेरे किसी काम के नहीं है। स्नो हम ऐसे साफ कर लेंगे। वैसे तो अपने को लॉन्ग नोज मिलने वाला था पीटर बेल्ट, लेकिन लॉन्ग नोज पीटर बेल्ट बाहर से देखने के लिए अच्छा है, लेकिन उसके अंदर जब अंदर से बाहर कैमरा लगाते तब उसमें दिखता नहीं है, तो इसलिए वो मैं लेके नहीं आ रहा। मैंने ये वाला बोला कि कोई बड़ी विंडशील्ड वाला दे दो। इसमें डीजल ही नहीं है भाई, डीजल हमको अभी डालना पड़ेगा कहीं से। अगर आप अलास्का वाली साइड जा रहे हो, ये चीजें चलती होनी चाहिए, बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको मालूम ही, आपने देखा हुआ है। हेलो हेलो, हाउ आर यू मैन? बाइक चल नहीं रहा इसका। हेलो हेलो, 6 चेने, 1 2 3 बाल्टियां। चल रही हैं लाइटें सारी। ओपन शोल्डर टायर है भाई, ये भी सही है। रेडी हो? चलो फिर ले कर्मा वालिए, तेनों आके मिलदा। ये हो गया स्टार्टर। ओए, ये किसका काम है? शिट मैन, ये तो मैं अंदर जाके गिफ्ट करूंगा कंपनी वालों को। ऐसा काम मत किया करो, मैंने तो कभी इसको हाथ में नहीं लगाया, पहली बार मेरे हाथ में ये चीज आई है। कमाल है यार। पहले हमको ना डीजल डालने के लिए शहर के अंदर जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे पेट्रोल पास्ता कोई पंप है नहीं। बाबा जी, इतना मेरे को आइडिया है कि मैंने अभी तीसरा गेट डाला है। जो हम कस्केडिया ले गए थे ऑटोमेटिक, मेरे को उसमें आरामदारी रहती है, क्योंकि इसमें गियर हाथ से चेंज करने पड़ते, उसमें आसानी होती है। टिक किया, चेंज हो गया, टिक किया अप, टिक किया डाउन।
अभी इस पे पहाड़ी पे जब हम हिल के ऊपर चढ़ते तब उसके ऊपर ना थोड़ी सी कलाकारी चाहिए होती जो मेरे में है नहीं, क्योंकि मैं कौन सा मैनुअल ट्रक चलाता हूँ। अगर आप 2-3 महीने से मैनुअल ट्रक लगातार एक चलाते हो ना तो फिर आपको आदत हो जाती है, फिर आपको मालूम होता है कौन सा गियर कैसे पड़ना है। इसको सही करना है भाई, जल्दी जल्दी। जब भी मैं कोई नया ट्रक पकड़ता हूँ ना मेरे को पहले टेंशन होती है कि भाई ये सही रहेगा या नहीं सही रहेगा। और बहुत सारे लोगों को ये भी हैरानी हो रही होगी कि भाई फिर से एपीडी के ट्रक में बैठा हुआ है। भाई मैंने आपको बहुत बार बोला, आज फिर बोलता हूँ, मैं जल्दी किसी से बिगाड़ता नहीं। जब मेरी एक जगह पे कहीं पे बन जाती है उस रिश्ते को मैं पूरा मौका देता हूँ, पूरा मौका देता हूँ कि भाई मेरी किसी वजह से बिगड़ ना जाए। अगर मेरी कोई गलती है तो मैं अपनी गलती पहचान लेता हूँ, अगर आगे वाले की गलती है तो मैं काफी हद तक कोशिश करता हूँ कि मैं उसकी गलती को अनदेखा करूँ, क्योंकि उसने मेरे साथ बहुत अच्छा किया हुआ है बहुत बार। तो ये चीजें हो जाती हैं। इतना अच्छा है कि गियर में आवाज नहीं आ रही बिल्कुल भी, स्मूथ गियर जा रहा है, स्मूथ। मेरे को सुनने में आया था कि एपीडी ने बैंकरप्सी कर दी, एपीडी बंद हो गई बैंकरप्सी करके। नए साल का पहला मेरा ट्रिप है, वीडियो काफी लेट आ रही होगी इस दिन तक। तो भाई एपीडी चल रही थी, अभी आगे मेरे को मालूम नहीं आगे क्या होना है क्या नहीं, ये तो ऊपर वाला जानता है या एपीडी वाले जानते हैं, लेकिन लगता नहीं है कि ऐसा कुछ होगा। ओ चल पिया ओए, ट्रक देखो। ओ भाई अपने को जानता था। ओ मैंने तो टारपा देख के बुखार चढ़ी जाते आ। की हाल चाल? मैं कहा मैनू टारपा देख के बुखार चढ़ी जाते आ। धन्यवाद धन्यवाद। ओके बीसी को है, बीसी को ताले भरावा 834 लीटर आया भाई। अभी 2-3 दिन पहले ना प्लस टेम्परेचर था, अभी माइनस हो गया, लेकिन अभी -15-20 के पास में ही है। अभी डेप्थ सही है पंपों के ऊपर। मैनीटोबा में, सस्कैचुवन में, अल्बर्टा में अगर आप डीजल डाल रहे हो तो आपको एंटी फ्रीज डालने की जरूरत है नहीं। जैसे जैसे आप अलास्का की तरफ जाओगे तब भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उन स्टेटों में ना पीछे से डाल के लेके आते हैं। मेरे कान देखो कैसे लाल हो गए। कार्ड मैंने पहले यहाँ पे रख दिया भाई। धन जेरा भाई बीसी वाले ड्राइवरों का भी, जो हर हफ्ते और फिर चक्कर लगा के फिर वापस जाते हैं, फिर आते हैं भाई। और मेरे को साल में एक बार जाना होता है तो टेंशन हो जाती है। खोल जा सिम 5 नंबर डोर के अंदर आपके बाइक का ट्रेलर स्टोर किया हुआ है। मैं भी सोच रहा हूँ अपने आप कैसे खुल गया, खोलने वाला बंदा था अंदर। मैजिक सेफ्टी नहीं कराई है 2025 दिसंबर। आलो गिफ्ट। ओ माय गॉड, $1 मिलियन गिफ्ट। ये ड्राइवर ने किसी बेचारे का पिया विच वापस कर दिया। इस ट्रेलर की ना एक खास चीज है, इसको बाहर निकालूंगा ना तो आपके मन में चढ़ती कला वाली फील आ जानी है। बस 2 मिनट दे दो मेरे को। चढ़ती कला के साथ में एपीडी के साथ में चढ़ती कला, ऐसा टैटू तो नहीं बोल सकते, ऐसा ढक्कन लगाया भाई ऊपर स्पेशल एपीडी वालों ने।
तो चढ़ती कला वाई में जाएंगे, चढ़ती कला वाई में जाएंगे भाई जी। बाकी आगे हमारा नहीं होना क्या है, वजन है नहीं। सबसे बड़ी टेंशन वजन की होती है सर्दियों में, और वजन खाली है। सर्दियों में अगर ट्रेलर में वेट नहीं है तो ये बड़ा मुद्दा टेंशन वाला हो जाता है। ड्राइव वाले टायरों के ऊपर 12-13 हजार किलो वजन हो ना कम से कम। वो देखो, मालूम ही नहीं भाई साहब खाली ट्रेलर ही लेके जा रहे हैं। और ऊपर देखो APT चढ़ती कला। ये टायर तो भागता फिरेगा ऐसे, इसको ऐसे ऐसे सही रहेगा। ये ऐसा ना घूम रहा था इसके अंदर ऐसे नहीं। यहाँ पे भी एक APT लिखा हुआ है। ट्रेलर की लीकिंग लुकिंग की आवाज तो है नहीं कहीं से भी, सारा कुछ ठीक है, सारा ठीक ही लग रहा है। यहाँ से भी माहौल। खाना वाना मैंने फ्रिज में लगा लिया है, बस ऊपर वाले का नाम लेके निकलते हैं। अरदास करना अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है। वैसे तो जब वीडियो आएगी तो मेरे ख्याल में मैं बच बुझ के वापस आ गया हूँ, ताही वीडियो आई होगी। अगर वीडियो ही नहीं आई होगी तो फिर तो चलो क्या ही कहने, ऊपर वाले कितनी लिखी है, ये तो ऊपर वाले के हाथ में ही है। अगर घर में बैठे बैठे बंदा तो मंजे से गिर के भी मर जाता है कभी कभी, उसके हाथ में सब कुछ है। जितनी लिखी हुई है उतनी अपनी काटनी है। ये भाई ट्रेलर बॉक्स का पेपर बॉक्स होता है ना, ट्रेलर का पेपर बॉक्स। ये अभी बताया गया है गुरप्रीत के द्वारा। वेट ही नहीं आएगा यार, जमा खाली है यार। 4600 किलो ही है सारा। So you go back to this one. रेडियो अपना काम नहीं कर रहा था तो रेडियो का सिस्टम चालू करवाया। अभी देखो ये वाली सुई काम करना शुरू कर गई। It's Canada. In the States, someone will Yeah, answer yeah, you, yeah. but here no one really answers you. No, people will answer me in Yukon side. ये तो जाएगा नहीं उसके अंदर, ये भाई मोटा है वो पतला है। अभी भी यार्ड में हूँ, बहुत सारी सेटिंग वेटिंग जी कर रहा हूँ। जरूरत पड़े चाहे ना पड़े, लेकिन अपनी तरफ से सारी सेटिंग करके निकलूंगा। कितना लगा लॉग? हाँ वाह, ओके ओके। ਉਹ ਲੌਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਉਹਦੇ ਹੋਲ ਛੋਟੇ ਆ। ਬੋਲੇ ਆ कमिंस की मोटर है 565। ये कंपनी का मूस बम्पर मैंने पहली बार देखा, मैग्नम, और मेरे को भी मालूम नहीं है कहाँ से खुलता है। आज ही सीखा है मैंने भी। वो तो यूट्यूब तो कर लेंगे, ऐसे रख दो, रिकॉर्ड हो गया नाले आगे वापस कर देंगे। ओ यस सर। कितना पौना है ये? 2 लीटर आ। हाफ बोतल ट्रीट्स 1600 ਲੀਟਰ ਫਿਊਲ। हाफ बोतल ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ आप 800 लीटर पवाया ते क्वार्टर पैना सी उधर। हम तुम एक कमरे में बंद हो। चाबी अपने पास है, पर बंद हो भी जाएंगे लेकिन चाबी है। अभी बाहर वाली हीट नहीं चल रही हमारी, ट्राई मास्टर है ना वो नहीं चल रहा। ये भी एक मुद्दा बन गया अभी। सौ ml 200 लीटर, 1 लीटर 2000 लीटर को, 1 लीटर 2000 लीटर डीजल को सेव करेगा। 9 बजे यार्ड में आया था, 1 बज गया। ये जो भी डाला है ना हॉवस का एंटी जेल है, थोड़ा थोड़ा मैंने डाल ही लिया है। कैसा सिस्टम होता है, कभी कभी कोई पैर भी जम जाता है बाहर। इसमें मैं डाल के आया हूँ अभी पानी अभी तक निकला नहीं इसमें। भाई आजा यार पानी, आजा आजा। ये और काम पड़ गया यार, मेरी शाम यहाँ पे पड़नी है आज। बंदा लेके आया हूँ भाई ढूंढ के, गर्म पानी डाल रहे हैं, देखते हैं क्या बनता है। भाई ये भी जम जाएगा, चलाऊं? वो आ गया, ओए आ गया। वो भी चला दो, परला भी। 4357 किलोमीटर है यहाँ से।
ट्रक टेस्ट कर लिया है भाई। बोले सोनेहाल, सत श्री अकाल। रूट अपना सेम रहेगा। विनीपेग से जब भी अलास्का जाना होता है तो हमको विनीपेग से पहले एडमिंटन जाना पड़ता है। स्केल खुली हुई है भाई। अभी तो मैं एंट्री किया हूँ, स्टार्ट ही किया मैंने अभी अपना सफर। स्क्रीन भी नहीं आ रही, कुछ भी मालूम नहीं पड़ रहा कितना वजन है, कम से कम मालूम ही पड़ जाता। ये लो, अभी निकला ही हूँ, अभी बोलता है रिपोर्ट करो। अभी कैब कार्ड लेके पेपर लेके जाना पड़ेगा। यहाँ पे अंदर पार्क करूंगा, लॉग बुक ऑन में डालनी पड़ेगी यहाँ से ही। ट्रेलर के पेपर, ट्रक के पेपर, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, सारा कुछ लेके जाना पड़ेगा। मेरे ख्याल में पहले कंपनी जो थी ना वो मैनिटोबा में रजिस्टर्ड थी, अभी कंपनी जो है ना अल्बर्टा में रजिस्टर्ड हुई है, नई APT। वो बोलता कि इंस्पेक्शन करूंगा लेवल 2 की। अलास्का का ट्रिप कैसे जाने वाला है ये मेरे को मालूम नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग में ये जो इंस्पेक्शन हो रही है ना ये गलत है। अभी मेरे पीछे खड़े हो गए ना, मेरे को इशारा मारेगा 676 एंड 503। यस, जब ये रोक लेते हैं ना तब कुछ पता नहीं होता कि बंदे का बनना क्या है। यहाँ से खाली शूटेंगे कि नहीं शूटेंगे ये भी ऊपर वाला ही जानता है। That's my stop, fall back. Okay. So you want me to move? No. Okay. No, that's fine. Fan it down to 90. Okay. Now release your park brake, push it in. Now you can fan your air down till the low air comes on. Good. भाई बहुत शक्ति है भाई APT वालों। आज मेरी खैर नहीं, मैं आया भी कितने महीनों के बाद में हूँ। Is this your truck? No. No. It's companies. Did a lot of trucks move from Manitoba to Alberta? You know. भाई बहुत गहरी इंस्पेक्शन हो रही है, लेवल 2 की है। क्या क्या करना है, मैंने लाइटें वाइटें तो मैंने सारी चेक की थी यार से, लाइटें तो सारी चल रही थी। पीछे जाके आए भाई, 3 ऑफिसर आए बाहर, मेरे को अंदर लेके गए ट्रेलर के, सारा ट्रेलर चेक किया। बोलते हैं कि भाई ये लोड बार सही नहीं है, ये बेल्ट सही नहीं है। अभी जो मेरी एयरलाइंस है ना ब्लू एंड रेड, दोनों के ऊपर ना छोटे छोटे स्क्रैच हैं। उस स्क्रैचों को इतने गौर से देख रहा है कि कोई ना कोई टिकट देनी है बस इसको। मेरे को स्पेशल पूछा इसने कि पहले तेरी कंपनी मैनिटोबा प्लेट वाली थी ना, अभी अल्बर्टा की प्लेट लगी हुई है इसके ऊपर। बाहर बहुत ठंड है भाई, नॉर्थ वाली हवा चल रही है, ये जैकेट काम नहीं कर रही। दूसरी जैकेट निकालनी पड़ेगी पीछे से, वही जैकेट काम करेगी। So when's the last time you worked? I'm just looking at your logbook, trying to just understand it. August. No, I was driving with the other company. Oh, okay. Were you ever in Portage, Notre Dame to Portage in Quebec? Quebec. I went to Arizona, to Newfoundland, to came back to Winnipeg second. Okay. Yeah, and after that I never drove APT's truck. Okay. You didn't pick this load up in Quebec? No, I just pick up from the yard. Okay, give me a couple minutes, okay? I'll be back. Yeah, sure. Alright. ऑफिसर मेरे को पूछ रहा है आके कि तू क्यूबेक में था कल या परसों, तूने लोड उठाया ये वाला। मैं तो बहुत टाइम के बाद में APT के साथ में आया हूँ, अभी 2 किलोमीटर भी पूरे नहीं किए और ये एक्सपीरियंस हो रहा है। अभी मालूम नहीं, जब तक ये यहाँ से छोड़ते नहीं है तब तक कुछ भी नहीं कह सकता। There should be 2 red lights at the back at the top. There's none there. And then I wrote a ticket to the company
basically at the end of the day, the company is responsible for maintaining the equipment, right? I can't take U-turn from there. No, No? not Okay. right now. Okay. Just with the construction, okay? Oh, okay. So okay. You have a good day. Thank you. Thank you. टिकट दे के गया भाई, गुस्से में था आज भाई। बोलता है कि ट्रेलर के पीछे ना जो लैंप लगे होते हैं, 2 लैंप है ही नहीं, इसकी वो होने चाहिए थे। मैं आपको दिखाता हूँ। जो रेड और ब्लू एयरलाइन है वो बोलता है कि रिप्लेस होनी चाहिए, लेकिन स्क्रैच मेरे हिसाब से इतने बड़े नहीं थे, लेकिन इनके हिसाब से बड़े थे। ये स्क्रैच पड़े हुए ना, इसको बोल रहा था वो। $174 की टिकट दी है कंपनी के नेम के ऊपर, मेरे लाइसेंस के ऊपर नहीं है। अभी मेरे को यू टर्न पता कहाँ से मारना पड़ रहा है? हस्की वाली लाइटों के ऊपर जाके मैं यू टर्न करके आऊंगा वहां से, क्योंकि वो बोलता है कि हस्की वाली लाइटों के ऊपर जा, वहां से यू टर्न करके दोबारा आ। तो मेरा 1.5-2 घंटे यहाँ पे खराब हो गए। मेरे को तो यहाँ पे 3 बज चुके हैं ऑलरेडी। कंपनी वाले बोलते हैं कि भाई सीधा अंदर ही लेके आओ, चेंज करके ही भेजेंगे लाइटें वाइटें। अलास्का का मेरे को मालूम नहीं भाई, मेरे को लगता है विनिपेग से बाहर नहीं निकला जाना आज। वो मेरे को बोला कहाँ जाना है, मैं बोला अलास्का। फिर मेरी तरफ देखता है, मेरे को तेरी शक्ल तो है नहीं अलास्का वाली। फिर मैंने उसको बोल दिया मैं एडमिंटन में ड्रॉप कर दूंगा, दूसरा ड्राइवर लेके जाएगा, मैं लेके नहीं जा रहा इसको। सर जी डेकल तो वधिया लगे, हाँ नहीं गम वधिया लगा। हाँ APT ਦੀ ਪੂਰੀ ਚੜਾਈ ਆ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਪਲੇਟਾਂ ਕਿਉਂ ਚੇਂਜ ਕੀਤੀਆਂ। ਅਲਬਰਟਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਕੀ ਈਮੇਲ ਆਈ? ऑडिट हो गया ना राइट में। ऑडिट भी आ गया? हाँ जी ऑडिट भी आ गया। मैनू वाले 20 मिनट नहीं स्केल तो आए। बाकी लोगो बहुत बढ़िया था सर जी, लोगो एक नंबर। लेकिन लगाया उन्होंने पीछे ट्रेलर की टेल के ऊपर, लेकिन उल्टा लगाना था। चलो अगर अलास्का पहुंचे तो फिर तो बड़े अच्छे से शॉट आएंगे। अगर ये जाने देंगे स्केलों वाले तो फिर। ये भाई मेरी एयरलाइंस पड़ी हुई सारी चेंज हो रही है अभी देखो। परेशान तो भाई मैं हुआ हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। सोच रहा हूँ कि शायद ऊपर वाला ने इसमें भी कोई बड़ा ही था जो कर दिया। यहाँ पे हमारी इंस्पेक्शन भी विनिपेग में ही होगी, सारी मशीनरी अपनी ठीक है, उन्हें अपनी तसल्ली की। उनको लगा कि पाइपें सही नहीं है, लेकिन हमको लग रहा है कि पाइपें सही है। पाइपों की कोई गलती मेरे को लगी नहीं, क्योंकि बहुत माइनर से करते, लेकिन ये कहाँ पे मानते जब अपने गुस्से में आ जाते हैं। ऊपर लाइटों के लिए जगह नहीं बनी, पुराना ट्रेलर है, इसके ऊपर जगह ही नहीं है वहां पे लाइटें लगने के लिए। ये 1 2 3 और अभी जो नए ट्रेलर है ना, उनके यहाँ कॉर्नरों के ऊपर ना 2 लाइटें होती हैं छोटी छोटी। वो 2 लाइटें इसको लगाने के लिए पूरी वायरिंग देनी पड़ेगी। अगर ऊपर 2 लाइटें लगाते हैं तो डेफिनेटली उसमें अंदर एक सिग्नल भी लगाना पड़ेगा। जब सिग्नल लगेगा तो वो ऊपर से छोटे छोटे सिग्नल ऐसे ऐसे करती हैं लाइटें, इसको मार्कर लाइटें बोलते हैं, ऊपर 2 कॉर्नर में। लेकिन मैंने इनको बोला भाई टिकट तो मिली हुई है ऑलरेडी, लाइनें चेंज कर दो। यहाँ से एक बार निकलूं भाई शाम के ना 5 बजे, सुबह से आया हूँ मैं। कभी कभी ऊपर वाले को यही मंजूर होता है तो हमको मानना भी पड़ता है। नहीं मुंह नहीं आती, यदि बनाऊंगा। लो भाई फिर से एक बार लाइटें देख लो, स्टार्ट करने लगा हूँ। हाल है चक। 2 हल होते हैं, या तो सड़ के अपना दिमाग पागल कर लो, या उसको इग्नोर करो। जो हो गया ठीक है, सोच लूंगा कि मैं शाम को निकल रहा हूँ आज। बस 5:20 हो गए, 5:30 बजे निकलूंगा। एक आइडिया लगा लो यहाँ से, जब तक मैं स्केल क्रॉस नहीं करता। आपको छोड़ के आते हैं स्केल क्रॉस करने के बाद मैं फोन करूंगा, फिर जाना यहाँ से। मैं फिर डर गया थी। नहीं मैं रियल फेस दिखा दिए कि वो तो स्माइलिंग रहता ही है। पिछली बार मैं करके गया जी अलास्का, यार की पता नहीं मैं किਵੇਂ जाना। बेस्ट ऑफ लक बर्गर के लिए, टीम ऑर्डर के लिए, साथ देने के लिए भाई थैंक यू। बस अब निकल जाओ वहां से इसके। ये भाई ना बेचारा जाके मेरे को बर्गर लेके आया, क्योंकि मैं सुबह से कुछ नहीं खाया। पराठे मेरे 2 यही पड़े हुए। मैंने सोचा था कि ई-लाई की लाइटों से ना टीम ऑर्डर से चाय उठाऊंगा और आराम से खाता हुआ जाऊंगा, लेकिन किस्मत में जो नहीं है वो कैसे मिल जाएगा। 7 किलोमीटर ट्रक चलाया सुबह से, अभी फिर 0 कर रहा हूँ। बोले सोनिया आज मालूम नहीं क्या लिखा हुआ है। अभी वो बंजी स्ट्रैप को मेरे को उतारना पड़ेगा, नहीं तो उसकी फिर टिकट है। ये ट्रक ना 565 मोटर है। हैवी स्पेक होने के चक्कर में तेल देखो, अभी मैंने 92 किलोमीटर कर दिए, फिर भी 65
लीटर पर 100 किलोमीटर। अभी धीरे धीरे कम हो रहा है। ये लोडेड पे भी इतनी देगा, खाली पे भी इतनी देगा, इसलिए इसको छोटा बोलते हैं भाई, छोटा 565 को। टो वाला देखो अपने पीछे पिक्का लेके जा रहा है भाई। पीछे लाइटें लगा, ऊपर लाइटें लगाई टो वाले ने, उसके पीछे लाइट चाहिए इसके। अभी हमने ना पावर चेक करनी है। मैंने 105 पे क्रूज लगा दिया। अभी ना ब्रेंटन वाली वो हिल आएगी, देखते हैं कि क्रूज लगे पे खाली टेलर ही है पीछे। जो ब्रेंटन के बाद में बड़ी बड़ी हिल आती ना आरपीएम छेड़ना है ना मैंने एक्सीलेटर को छेड़ना है। आरपीएम 14 पे है, अभी गया 13 पे। मेरे को लगता है कि आधा गियर छोटा करना पड़ेगा शायद, फिर चढ़ जाएगा 14, 13, 13, 12, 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 12। वैसे अभी गियर मांग रहा है ये, लेकिन देख लेते हैं। चढ़ाई तो सारी फिनिश होगी। चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा। कोई गियर छोटा नहीं करना पड़ा मेरे हिसाब से। ले देखो अभी चढ़ाई खत्म ही हो गई ऑलमोस्ट। 12 के ऊपर आरपीएम है, तो ये गया ऊपर आरपीएम 13 के ऊपर आ गया। ये देखो ये भाई ये होती है 565 की। अभी अगर आपके पास में छोटी मोटर वाला ट्रक होगा, कभी आप खाली टेलर लेके भी चढ़ोगे ना, तो ऐसे कभी 105 में क्रूज लगा के उसकी पावर चेक कर लेना, गियर छोटा करना पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा। थैंक यू सर। अंदर ना 3-4 गोरे बैठे हुए हैं बूढ़े बूढ़े से। ये पिक्का उसका है, देखो कितना साफ और जबरदस्त है। एपीटी का ट्रक और आपका भाई और अलास्का का ट्रिप। हम पहुंच गए वर्डन। 280 किलोमीटर कर लिया आज हमने। अकेली स्टीप टी लेके आया हूँ, स्टीप टी लार्ज। और आजकल के दिनों में ना डबल ग्लास करा लेता हूँ, 10 सेंट एक्स्ट्रा लगते हैं। उससे क्या होता है, चाय ठंडी नहीं होती, कम ठंडी होती है। 8:30 ही हुए तो दिल तो कर रहा है कि 12 बजे तक तो चलाता हूँ। लाटें निकल रही है भाई अपने, क्योंकि एग्जॉस्ट ऊपर है इसके। मजा आने वाला है भाई जी, मजा आने वाला है। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया ना चैनल, तो बहुत बुरी बात है भाई। फैलाओ अपने चैनल को, फैलाओ। छोटा बोलूं इसको, जमदूद का छोटा है भाई, जमदूद का छोटा है ये। सामने से भी आया लॉन्ग नोज, ऊपर एग्जॉस्ट है इसके। वो तेरिया लाटा ने दिल जीत लिया, वो तेरी लाट ने। बाबा जी भला करो। ये पिक्का गया अभी नीचे, रोड से नीचे निकल गया। वो देखो एम्बुलेंस भी आई। 4 बोतल खून की, काम मेरा रोज का। जब भी मैं ट्रक पे आता हूँ तो 3-4 बोतलें। ओए होए होए होए, मेरे तो मुंह से लफ्ज ही निकल गए। ये वाले ट्रकों के ना, ये जो धुएं निकले ना भाई, ओए होए होए, इश्क इश्क। ठंड बहुत है भाई, लेकिन मेरे से रहा नहीं गया। तो जितने भी एग्जॉस्टों वाले ट्रक भाई ऊपर से धुआं छोड़ रहे हैं ना, ओए होए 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 होए, इनके एग्जॉस्ट भी बड़े, बहुत बड़े एग्जॉस्ट है। ये कैनवर्थ है ये वाला। एक बार ट्रक को आगे मूव करके थोड़ी सी उसकी जगह मैंने चेंज कर दी है, जहाँ पे मैंने खड़ा किया था। 728 किलोमीटर हो गया। ट्रक का आरपीएम ज्यादा करेंगे यहाँ से। टिकट मिली तो कंपनी को, चलो चाहे जो ड्राइवर जो मैं ही था ना, तो समझ लो कि मेरे को टिकट मिली है। 2025 की पहली टिकट वो अपने नाम होगी। और उसके बाद में सारा दिन खराब होने के बाद में चढ़ती कला में हम फिर भी मैंने हिम्मत करके 730 किलोमीटर कर दिया। 4400 में से 730 माइनस कर दो। बहन जी आपको क्या हो गया? इसका इन्वर्टर ना ये लगा हुआ है नीचे, तो ये यहाँ से चलेगा मेरे ख्याल में। आगे लाइट शायद इस बार घर से लेके आया हूँ। ये अपना पुराने वाला कप अपना साथ देगा पूरा। मैं वैसे रिकमेंड करूंगा कि सर्दियों में अगर आपको यूकॉन वाली साइड में जाना, यहाँ पे सर्विसें कम होती हैं, 2 हीटें चाहिए। एक हीट होती है ना जो मैंने, वो डीजल से चलती है, टक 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 की आवाज आती है, उसका पंप चलता रहता है, डीजल उठाती है, थोड़ा बहुत थोड़ा डीजल उठाती है। वो चाहे ट्रक का इंजन बंद भी हो जाए, आपको सेव कर सकती है बड़े आराम से। तो यहाँ पे समाप्ति करते हैं आज के दिन की। मैं आपको मिलता हूँ कल सुबह। मंजा मैंने अपना लगा लिया। अभी आगे वाला कैबिन पूरा गर्म हुआ पड़ा है, लेकिन पीछे ये वाले कैबिन में इतनी ठंडक, इतनी गर्मी आ नहीं रही। लेकिन इसलिए मैंने पर्दे दोनों खुले छोड़ दिए कि रात को आगे वाली जो हीट है वो पीछे आती रहेगी। रात के 1:30 बजे तो अपनी लॉग बुक सुबह मेरे ख्याल में 9 बजे से पहले नहीं चलेगी। CB 910 के ऊपर मेरे को किसी की वाई नहीं आई। हम वहां से चला के निकले थे ना, मालूम नहीं
कोई ना कोई तो बोलता ही होता है, लेकिन इस पे आवाज आ नहीं रही अभी। आई डोंट नो क्या फंडा है क्या नहीं, ऊपर वाला जानता है। लाइक करके जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर वाली जड़ियां लगा दो आगे के आगे, क्योंकि आपका भाई निकल चुका है। आगे होना क्या है वो मेरे को मालूम नहीं, और मैं इकलौता बंदा नहीं हूँ जो ऐसा काम कर रहा हूँ। ये मैं अक्सर बोलता रहता हूँ कि किसी को ये फील ना हो जाए कि मैं बड़ी हवा कर रहा हूँ। नहीं, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखो, रब रखा, कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती। अगर आपकी नीयत सच्ची है, ऊपर वाले का साथ लेके चलते हो और आपके अंदर का जज्बा सच्चा है, तो आपको हराना बहुत मुश्किल काम है। जब भी आप हारोगे ना, तब आपके अंदर से आवाज आएगी कि भाई बस कर यार, तू हार गया, तब आप हार जाओगे। जब तक आपके अंदर से आवाज आती रहेगी ना कि भाई नहीं करना है, करना है, तो बस करना है। We can have the world. See us coming like left, right, oh. Are you the same?